ज्यादा खांसी होना, बहुत खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाता हो, तो आप अदरक को भून लो, आग पर भूनो और उसमें थोड़ा हल्दी मिला लो, हल्दी लगा दो उस पर, हल्दी चिपक जाएगी। भुने हुए अदरक पे हल्दी डालोगे, चिपक गई। अब वो हल्दी वाला अदरक मुंह में रखो, मुंह में रखते ही खांसी ठीक करता है। 2-3 मिनट आपने चूसा तो वूफिंग कफ जो है ना बहुत आराम कर देता है।